ट्रेन अलग अलग प्रकार के हॉर्न बजाती है। जानिए क्या है मतलब। एक शॉर्ट हॉर्न का मतलब है कि ट्रेन यार्ड में आ गई है और ट्रेन की सफाई का वक्त भी हो गया है। 2 शॉर्ट हॉर्न का मतलब है कि ट्रेन चलने के लिए तैयार है। 3 शॉर्ट हॉर्न का मतलब है कि लोको पायलट का इंजन से कंट्रोल खत्म हो गया है। 4 छोटे हॉर्न का मतलब है कि ट्रेन में तकनीकी दिक्कत आ गई है। 2 छोटे और 1 लंबा हॉर्न, इसका मतलब किसी यात्री ने चेन पुलिंग कर दी है। एक लंबा हॉर्न का मतलब होता है कि ट्रेन इस प्लेटफॉर्म पर नहीं रुकेगी, वह सीधे जाएगी। 6 बार छोटे हॉर्न बजे तो समझ लेना चाहिए आगे खतरा है।